हेलो, रोज रोज नई कहानियां सुनिए और एंजॉय कीजिए। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। The cockroach that wrote music. Stupid homework! Benji tore the paper and crushed it. He took out a fresh piece of paper. Music homework! What a nuisance! He dipped the pen in a bottle of special black ink and prepared to start again. Too much ink. It formed a shining black ball, rolled along the nib, and plopped on the new page. Benji frowned. Miss Bell was sure to notice that. Never mind. Now, one of those curly things at the start of the five lines. Should it curl around the bottom line or the second from the bottom line? Second from bottom. Right. Benji thought of his friends at the beach as he stared at his homework. It seemed more boring than ever. Benji jumped. There was a quick scurrying movement across the top of his desk. Something small and black darted under the music book. He lifted it carefully. Ugh! Benji hated cockroaches. Oh no! The cockroach had run through the blob of ink on his homework. Spindly trails were left across the page. Ruined. He would have to start again now. He lifted the book higher, ready to crash it down on the pesky, dirty insect. The cockroach did not move. It sat there, twitching its long, slender feelers. Ink particles stuck to its hairy legs. Benji hesitated. The homework! Along with cockroach trails, there were dots on the lines. Benji couldn't remember getting that far. Surely he had only done the curly thing at the start. Three flats, a bar line, B, D, D, and F? Impossible! He watched, his eyes bigger than saucers, with the book still held in the air. The cockroach walked to the blob of ink, gathered a small drop in its front legs, walked carefully over the homework page, and placed the ink neatly between the lines. A, mouthed Benji, suddenly remembering the book and placing it gently on the carpet. He knelt down, his face close to the desktop. The cockroach worked on. I must have eaten too many peanut butter sandwiches when I got home from school. Benji rubbed his eyes. Cockroach had finished the first line. Evidently pleased with himself, he stepped back to survey his work. Benji couldn't move. There it was. A disgusting, dirty, creepy-crawly insect. It had written a line of music. Could Benji be sure that he wasn't dreaming? Cockroach moved towards the blob of ink. His front legs busily tried to gather another droplet, but by now the ink had soaked into the paper. He scampered backward and forward over the homework page, but there were no more spilt drops of ink left to use. Finally, he sat back with his head raised and moved his feelers questioningly. Then Benji gently lifted the pen, dipped it in the bottle, and placed it upside down on the homework page. Immediately, Cockroach ran towards the nib and set about gathering a droplet, without even a thank you. He walked towards the second line and continued working. Benji got up and walked into the kitchen, wondering if he was in some sort of a strange movie. He picked a piece out of a fruitcake and broke off a corner of a biscuit. He went to the drawer where the matches were kept and emptied a full box into a corner of it. When he returned, Cockroach had almost used up the ink from the nib. Benji placed cake crumbs on one corner of the homework page and biscuit crumbs on the other. The empty matchbox was lowered onto the desk. Yes, after all the heavy work, Cockroach was ready for a snack. He inspected the cake and then the biscuit, and after a few seconds of feeler twitching, decided on the cake. The empty matchbox was treated with suspicion at first. As soon as Cockroach climbed into it, the cardboard moved slightly.
That sent Cockroach scurrying to the corner from where he nervously regarded his new home. Benji wondered if he should have lined the matchbox with a piece of tissue. Bravely, Cockroach moved forward again and climbed right into his new home. After a few inspection turns, he appeared to be satisfied and settled down to an afternoon nap. Benji sank back on his bed and let out a sigh. There it was, Cockroach music, a bit untidy, but nevertheless original Cockroach creation. The next thing was to show the musical piece to Mum. Benji was sure she would be pleased with the amazing music Cockroach had written. कोई प्रॉब्लम नहीं है, इंग्लिश में समझ नहीं आई, तो हम हिंदी में बताते हैं आपको, एंजॉय कीजिए। हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे संगीत लिखने वाला तिलचट्टा लेसन। आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक लड़का बैठा है, होमवर्क कर रहा है, बेंजी नाम है उसका, उसने पेजेस फाड़ दिए और फेंक दिए हैं। वो बहुत इरिटेट हो रहा है, नया पेज अभी निकाला है और म्यूजिक का होमवर्क उसे करना है। म्यूजिक का भी कोई होमवर्क होता है भैया, लेकिन ये बेंजी को करना पड़ता है। उसने एक ब्लैक कलर की इंक के बॉटल में पेन को डाला तो इंक जो थी वो बॉल पेन के निप के ऊपर आ गई है, वहाँ पे वो इकट्ठा हो गई है और वो लिखने की कोशिश करेगा, उससे पहले ही इंक का ड्रॉप पेज के ऊपर गिर गया। उसको बहुत इरिटेट हो गया, अब क्या करूं, अगर मिस बेल म्यूजिक टीचर ने देख लिया तो ज़रूर ही कुछ ना कुछ करेगी, लेकिन ठीक है जाने दो, डरने की बात नहीं है। अब मुझे होमवर्क तो करना ही पड़ेगा, लेकिन ये कॉली लाइंस 5 लाइंस है, कहाँ से शुरू करूं, बॉटम से के सेकंड लाइन, सेकंड बॉटम लाइन से शुरू करूँ। सोचते हुए उसे पता चला कि सेकंड फ्रॉम द बॉटम। अच्छा ठीक है, बेंजी अभी मन के अंदर सोच रहा था कि भाई मेरे फ्रेंड तो आराम से बीच पे मस्त बैट बॉल खेलते होंगे, लेकिन मैं यहाँ ये स्टूपिड सा बोरिंग होमवर्क कर रहा हूँ। उसको बहुत गुस्सा आया, उसने ज़ोर से टेबल पे हाथ मार दिया, तब भी उसको दिखाई दिया कि उसने जब ज़ोर से हाथ मारा उसके बुक के नीचे, पास वाला जो दूसरा बुक था, बुक के पी नीचे कुछ तो ब्लैक कलर का तेज़ी से छुप गया। वो क्या था, ई ची ची, वो तील चट्टा यार, कॉकरोच था। जैसे बेंजी ने कॉकरोच को देखा, वो कॉकरोच फटाक से नोटबुक के यहाँ पे जहाँ पे इंक गिरी थी वहाँ पे चढ़ गया और वो कुछ अजीब से वो लाइन पे बराबर ऐसे कुछ तो लिखने की कोशिश कर रहा था। बेंजी ने दूसरा हाथ में म्यूजिक का बुक उठाया, उसको अब इसी नोटबुक में मार डालूंगा ये सोच के उसने बराबर पकड़ के लिया था बुक को, और अब वो तील चट्टा को देख रहा था, लेकिन तील चट्टा शायद से कुछ लिख रहा था, उसके लेग्स को इंक लगी थी जो बहुत गंदा दिख रहा था। हवा में बुक ऐसे पकड़ के जब बेंजी ने देखा तब तक ए कॉकरोच ने म्यूजिकल ए लिख डाला था। तील चट्टा म्यूजिक लेटर्स लिख सकता है, ये बहुत शॉकिंग बात बेंजी के लिए लगी थी। ये क्या, अब तो बीबी लिख दिया, डी डी एफ, ओ माय गॉड, ये तो इम्पॉसिबल है। और बराबर सही सही लिख रहा था वो, बड़ी बड़ी आंखें करके बेंजी को बिलीव नहीं हुआ। तो वो देख रहा है पर मारने के लिए बुक अभी भी उसके हाथ में ही है। अब कॉकरोच धीरे धीरे एक एक लेटर लिखता था, जब इंक सूख जाती थी फिर से इंक लेने के लिए वापस जाता था और फिर से वो लिखना शुरू कर देता था। उसने कंप्लीट फर्स्ट लाइन कंप्लीट कर ली थी और बेंजी बहुत सरप्राइजिंगली ये सारी चीज़ें देख रहा था, बिलीव ही नहीं हो रहा था उसको। उसने एक बार उसके हाथ की जो म्यूजिक बुक थी मारने के लिए पकड़ के रखी थी वो नीचे रख दी और वो धीरे धीरे ज़्यादा मूवमेंट न करते हुए कॉकरोच कैसे लिख सकता है वो भी म्यूजिक, ओ माय गॉड। उसने अपने आँखों को रब कर लिया, फिर से देखा कॉकरोच फिर से रिटर्न, जो इंक का
डब्बा लगा था उस डब्बे के यहाँ वो इंक लेने के लिए गया और ये बेंजी दूर से देख रहा था, बिल्कुल मूवमेंट कर नहीं रहा था, लेकिन ये डिस्गस्टिंग डर्टी गंदा सा कीटाणु लेकिन जो भी कर रहा था बहुत सही कर रहा था। जब तक वो कॉकरोच उस डब्बे के पास, इंक के डब्बे के पास गया, तब तक इंक पूरी सौख चुकी थी, इंक ही नहीं लगी उसके पैरों को, इसलिए वो सेकंड लाइन की तरफ दौड़ा, लेकिन कॉकरोच तब तक कुछ भी नहीं लिख सकता था। तो बेंजी को लगा ये फर्स्ट लाइन तो इसने बराबर लिख दी है, अब सेकंड लाइन के लिए ये शायद से इंक को ढूंढ रहा है, इसीलिए बेंजी ने एक और अपना बॉल पेन लिया और एक ड्रॉप इंक में डुबाकर बॉल पेन सीधी करके उसके साइड में रखने की कोशिश की। तो बॉल पेन जैसे ही उसने इंक में डुबाकर वहां पे रख दी, तो कॉकरोच उस बॉल पेन के पास जहां पे इंक इकट्ठा हो गई थी वहां पे आया, अपने दो पैरों को, लेग्स को उसने उसमें डुबाया। डुबाने के बाद बहुत सावधानी से उसने लेटर्स लिखना शुरू कर दिया। बेंजी को लगा भाई किचन में जाके अब इसको कुछ ना कुछ तो गिफ्ट देना ही पड़ेगा, वो आया और उसको खाना देने के लिए। ये स्ट्रेंज मूवी जैसे लग रहा था, ये पिक्चरों में ऐसे देखा था कि एनिमल्स आते हैं, बच्चों को हेल्प करते हैं, होमवर्क करते हैं, फिर उसने केक और एक बिस्किट का रैपर थोड़ा सा टुकड़ा उठाया, माचिस बॉक्स जो है उसमें से सारी माचिस निकाल ली और बॉक्स ले लिया और वो फिर से टेबल की तरफ आया। तब तक यहाँ पे कॉकरोच फर्स्ट एंड सेकंड लाइन पूरी कंप्लीट कर चुका था, तो अब बनती है इसको गिफ्ट देने की बारी, इसलिए उसने नोटबुक के एक कॉर्नर में रख दिया केक और एक कॉर्नर में बिस्किट रख दिया, और नीचे साइड में नोटबुक के दूसरे साइड में उसने वो जो खाली मैच बॉक्स थी वो मैच बॉक्स वहां पे रख दी। अब देखते हैं इतना कॉकरोच, इतना छोटा सा और इतना बड़ा होमवर्क करने के बाद, ये कर्ली होमवर्क है, इतना करने के बाद तो कॉकरोच ने पहले बिस्किट को सूंघ लिया, फिर केक को सूंघ लिया और इसके बाद में वो केक को खाने के लिए वहां पे गया। अब खाना खाने के बाद नेचुरली उसको सोना है, तो सोने के लिए प्लेस ढूंढेगा। जब वो छोटा सा कॉकरोच वो खाली मैच बॉक्स के पास आया, तब पहले तो उसे बिलीव नहीं हुआ कि अरे भाई ये भी मेरा नया घर हो सकता है क्या, लेकिन वो डर के मारे नोटबुक के पास चला गया। बेंची बिल्कुल मूवमेंट नहीं कर रहा था और वो बहुत ही सरप्राइजिंगली देख रहा था, तभी उसने देखा कि कॉकरोच ने हिम्मत इकट्ठा की और वो मैच बॉक्स के अंदर गया। अब मैच बॉक्स के अंदर जाके छोटे से कॉकरोच ने पूरा इंस्पेक्शन करना शुरू कर दिया कि यहाँ पे मैं सेफली रह सकता हूँ कि नहीं, एयर है कि नहीं। तब तक बेंजी भी उठ के अपनी नींद लेने के लिए अपने बेड पर जाके सो गया और उसे बिलीव ही नहीं हो सकता था कि एक गंदा सा इंसेक्ट जिसे हम लोग गंदा समझते हैं, वो कभी इतनी अच्छी सुरीली, बहुत प्यारी सी म्यूजिकल लिखावट कर सकता है। और वो बहुत हैप्पी था कि चलो ठीक है, जाने दो तिल चट्टा ने, कैसे भी हो मेरा होमवर्क पूरा कर दिया था।